जिन भाइयों को अपनी एसयूवी में प्रॉब्लम है कि इनिशियली जब हैंड ब्रेक रिलीज़ करते हैं तब ब्रेक की स्क्वीजिंग आवाज़ आती है, तो बहुत लोगों को ये डाउट रहता है कि भाई पीछे डिस्क है तो आवाज़ आनी नहीं चाहिए, पिन वगैरह ग्रीसिंग कर देते हैं या पिन नहीं डाल देते हैं। तो भाई ध्यान दो, अगर आपका इस टाइप का ड्रम है, डिस्क के साथ इसमें ड्रम भी इनबिल्ट होता है, और ये देखो ये इतना पाउडर है ना, ये आवाज़ करता है। इसको क्लीन करेंगे तो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी।